everyone, welcome back to the series Discrete Mathematical Structure. Now this is lecture 2 on algebraic structure, so let's begin. So in the previous chapter we covered the categories of the algebraic structure. To name them, they were the groupoid, semigroup, monoid, group and abelian group. So now for a group, that is the second last and the last category, group and abelian group, we can make a table, and that table is known as a composition table or the Kelly table. So how to make it and how to judge through the table that whether it is a group or an abelian group, we are going to discuss this in this lecture. And then finally we will look what is a cyclic group. So the first definition is an order of a group. So what do we mean by the order of a group? So order of a group is nothing but the cardinality of the set. So dekho, algebraic structure mein we have an operation and a set. So set mein jitne number of element hai, that is known as the order of a group. Okay? Now second thing, what is a composition table? This is just a better representation. Okay? How to make this group? So is group ko banane mein aapko teen cheeze dhyan rakhni hai. पहली चीज ये कि जो आइडेंटिटी एलिमेंट होगा, इट हैज टू बी द फर्स्ट आइडेंटिटी एलिमेंट को हमें पहले लिखना है इन हेडर रो एंड कॉलम. सो दिस इज माय हेडर रो, दिस इज माय हेडर कॉलम, एंड इनके जो पहले एलिमेंट होंगे इट हैज टू बी एन आइडेंटिटी एलिमेंट. सिंस माय ऑपरेशन इज मल्टीप्लीकेशन एंड आई नो दैट फॉर मल्टीप्लीकेशन आइडेंटिटी एलिमेंट इज वन, सो दैट्स वाई आई एम पुटिंग द फर्स्ट एलिमेंट एज वन. So this is a very first point which you have to keep in mind while making a composition table. Now the second thing which you have to keep in mind is ki each row and each column must have an identity element and only one identity element. For example, yahan one hai, yahan one hai, yahan one hai aur yahan one hai. Now you can check ki one ek row ya ek column mein ek se zyada baar repeat nahi ho raha hai. So identity element is present in each row and column. So each row and column we need an identity element. Now this last thing which you have to keep in mind is a Sudoku game. So I hope you know how to play a Sudoku game. We just have to keep in mind ki bhai koi bhi element ek se zyada baar repeat nahi hona chahiye. For example, agar -1 yahan aa gaya hai तो इस कॉलम में और इस रो में कहीं और -1 नहीं आ सकता. दिस इज व्हाट आवर गेम सुडोकू सेज. सो दीस आर द थ्री प्रॉपर्टीज ऑफ अ कॉम्पोजिशन टेबल, दैट द फर्स्ट रो और द कॉलम मैचेस विद द हेडर, एवरी रो एंड कॉलम कंटेन्स एन आइडेंटिटी एलिमेंट, एंड देयर इज नो डुप्लीकेट एलिमेंट इन एनी रो और द कॉलम. द थर्ड पॉइंट इज नथिंग बट आवर सुडोकू. ओके, एंड फर्स्ट एंड सेकेंड पॉइंट इज रिगार्डिंग आवर आइडेंटिटी एलिमेंट. So now I hope you know how to make a group. तो देखो अब टेबल को फिल करना क्या है, -1 × -1 क्यों होगा 1, तो यहाँ 1 लिख दो, -1 × 1 -1 लिख दो, -1 × iota will be -iota यहाँ लिख दो. तो बाकी टेबल तो आप फिल कर ही लोगे, लेकिन टेबल में क्या क्या चीजें ध्यान रखनी वो अब आपको देखना चाहिए. क्या क्या है वो, कि द फर्स्ट एलिमेंट ऑफ अ हेडर रो और कॉलम मस्ट बी एन आइडेंटिटी एलिमेंट. Each row and column must have an identity element, and there should be a game of a Sudoku. Okay. Now we have to talk about these are few of the examples of our composition table. One is a group of order 1. Since this is a group, it follows the four property. What are they? That it has to be a closure, it has to be associative, it has an identity element, and every element has an inverse. It has an inverse. Since this is a group, it will have an identity element and the inverse of it. तो आइडेंटिटी एलिमेंट तो हो गई, और क्योंकि ये सिर्फ ऑर्डर 1 का है, मतलब कि एक ही एलिमेंट है मेरे सेट में, सो दैट वन एलिमेंट हैज टू बी एन आइडेंटिटी एलिमेंट. सो दिस इज अ रिप्रेजेंटेशन ऑफ द कॉम्पोजिशन टेबल ऑफ ऑर्डर 1. नाउ व्हाट इज ऑफ ऑर्डर 2? तो ऑर्डर 2 में एक को तो होना ही होगा आइडेंटिटी एलिमेंट, बाकी आप कुछ भी रखो. सो दिस इज अ रिप्रेजेंटेशन ऑफ अ ग्रुप ऑफ ऑर्डर 2 इन अ कॉम्पोजिशन टेबल. Now we have few of the examples, so let's solve it. Wait for a second, okay? Removing them.
so that I have a space to solve this question. Now, what this question says, that show that the set of 1 to 5 is not a group under the addition and multiplication modulo 6 using the composition table. So I'm showing you for the multiplication, you do the exact same steps for the addition. Now, what I have to do is, since this is a multiplication, I know that the identity element has to be 1. So I will start from 1, and I can write the rest of the rest. I can write 4 before 2, ke pehle anything. But as it is written here, it will be written here. ठीक है, फर्स्ट स्टेप डन. नाउ व्हाट आई हैव टू डू, आई हैव टू डू द मल्टीप्लिकेशन मॉड्यूलो 5. 5 था ना, नहीं मॉड्यूलो 6. ओके, सो व्हाट आई हैव टू डू, 1 इनटू 1 दैट विल बी 1 मॉड्यूलो 6. तो देखो मॉड्यूल सो दैट दिस मॉड गिव मी बैक द रिमाइंडर. तो जब आप 1 को 6 से डिवाइड करोगे आपका रिमाइंडर क्या आएगा, 1. सो तुम्हें यहां 1 पुट करना होगा. सिमिलरली 1 into 2 is 2, modulo 6 will give me the 2, yahan pe 3, yahan 4, yahan 5. Check, since the numerator part is less than the denominator, I will get the same remainder as the numerator. Okay, and let's fill the second row. So 2 into 1 divided by 6 will give me 2. 2 into 2 will be 4, divided by 6 will again give me the 4. 2 into 3 is 6. 6 mod 6 will give me a remainder of 0. Since 0 comes and it is not in my set, so this is not following the closure property. Closure property kya bolta hai? Operation lagane ke baad jo mera result aega, it has to be in the set. But in this case, 0 is not present in the set. So obviously, ye closure property hi follow nahi kar raha, to ye to groupoid hi nahi hai. Group ki to baat hi chodo. So obviously, this is not showing a group. Similarly, you have to perform for the addition. Though in addition, our identity element is 0, which is not present here. So obviously, ye bhi group nahi hoga. Theek hai? So this is how we have to think about such questions. Now this is again a very interesting question. तो क्या बोल रहा है ना कि अपन को एक टेबल दिए, कॉम्पोजिशन टेबल, एंड वी हैव बीन गिवन कि भाई ये आखिरी रो में क्या क्या आ सकता है. तो एक तरीका है कि आप ऑपरेशन को ही निकालो, फाइंड आउट द ऑपरेशन सो दैट यू कैन फिल द लास्ट लाइन. बट इट्स गोना बी लिटिल ट्रिकी एंड डिफिकल्ट. अपन अपनी थ्योरी से भी क्वेश्चन निपटा सकते हैं क्या, सुडोको खेल के. चलो खेलते हैं. तो ये पहला ऑप्शन एज इट इज नीचे लिख लो एंड चेक करो क्या ये पॉसिबल है. ये पॉसिबल नहीं है. क्यों नहीं है, क्योंकि आई हैव टू एलिमेंट, टू सेम एलिमेंट इन अ कॉलम, सो दिस इज नॉट पॉसिबल. तो चलो दूसरा वाला लिखते हैं. तो बी क्या है, सी बी ए एंड ई. अगेन इट कैन नॉट बी पॉसिबल बिकॉज ऑफ बी. थर्ड वाला ऑप्शन लिख लेते हैं, दैट इज सी बी ई ए. अगेन दिस इज नॉट पॉसिबल बिकॉज ऑफ बी. तो मेरा फाइनल आंसर तो डी ही बचा, क्योंकि वही है. तो डी बी डी ही होगा आंसर. बट लेट्स चेक कि मेरी कोई प्रॉपर्टी यू नो कॉन्ट्रोडिक्ट तो नहीं कर रही है. तो यहाँ सी लिखो, यहाँ ए ई, यहाँ ए और यहाँ बी. तो देखो सी कहीं रिपीट नहीं हो रहा, ई कहीं रिपीट नहीं हो रहा, बी कहीं रिपीट, ए कहीं रिपीट नहीं हो रहा, एंड बी भी कहीं पे भी रिपीट नहीं हो रहा. सो या ऑप्शन डी कैन कम एज अ लास्ट रो ऑफ दिस कॉम्पोजिशन टेबल. सो वी सॉल्व दिस क्वेश्चन बाय यूजिंग द थर्ड अपना लॉ, दैट इज नो डुप्लीकेट एंट्रीज इन एनी रो और द कॉलम. ओके, नाउ वी टॉक्ड अबाउट अ ग्रुप. ग्रुप में तीन चीजों का ध्यान रखना पड़ा था. क्या, कि भाई हमारा पहला जो एलिमेंट होगा हेडर रो या कॉलम में, इट हैज टू बी एन आइडेंटिटी एलिमेंट. आइडेंटिटी एलिमेंट हर रो और कॉलम में होना चाहिए. एंड कोई भी एलिमेंट शुड नॉट रिपीट इटसेल्फ, देयर शुड नॉट बी एनी डुप्लीकेसी, राइट. नाउ अबेलियन ग्रुप भी क्या है, एक ग्रुप है. बट क्योंकि ये अबेलियन है तो ये कम्यूटेटिव लॉ भी फॉलो करता है. Since it follows the commutative law, एक और फीचर एड हो जाता है अपनी कॉम्पोजिशन टेबल में, और वो क्या है, मैं पहले लिखती हूँ और फिर एग्जाम्पल के थ्रू दिखाऊंगी. तो वो जो लास्ट फीचर है जो कि हमें ग्रुप और अबेलियन ग्रुप में यू नो डिस्टिंग्विश करेगा, दैट इज द इमेज. सो अलोंग अ डायगनल, द लोअर ट्राइंगल एंड द अपर ट्राइंगल आर द मिरर इमेजेस ऑफ ईच अदर.
So the lower triangle and the upper triangle are the mirror images of each other. Keep this statement in your mind so that you can judge whether this composition table is of an abelian group or not. Okay. So I hope you understand about a composition table. यहाँ पे कुछ examples लिखें. That is, that set with the operation addition is an abelian group. Yes, because it follows all the five property that are a closure, associative, identity, inverse, commutative. Similarly, 2 is also an example of an abelian group. क्योंकि the only error which we were getting is कि 0 का inverse exist नहीं करता था. But 0 तो हमारे set में ही नहीं है. तो obviously 2 is also an abelian group. But what about a third one? So third is a set of a matrices. तो यहाँ एक set है जहाँ पे matrices हैं A, B, C and so on. And these matrices has an operation of a multiplication. So A matrix is multiplied by B matrix, which is not equals to the B matrix multiplied by A. We know the property of matrix that A into B is equals to minus ka B into A, right? तो मतलब ये property follow नहीं हो रही. मतलब कि this is not commutative. Since this is not commutative, it is not an abelian group. Okay, so third example is not an abelian group, while 1 and 2 is the example of an abelian group. Okay, now let me show you the diagram, जिसके वजह से आप इसके composition table को समझ पाओगे. So this is a composition table of an abelian group. Why? Because along the diagonal, the lower triangle and the upper triangle are the mirror images of each other. See. So here this is 1. इसके बिल्कुल सामने 1, यहाँ पे 2 है तो यहाँ पे भी 2 है, यहाँ पे 0 है तो यहाँ पे भी 0 निकला. सो अपर ट्राइंगल एंड लोअर ट्राइंगल आर द मिरर इमेजेस ऑफ ईच अदर इन एन अबेलियन ग्रुप. ओके ओके, सो सिमेट्रिक अलोंग द डायगोनल इन एन अबेलियन ग्रुप सो दैट दिस इज अ कम्यूटेटिव. तो ये एक बहुत ही शानदार एग्जाम्पल है जिससे अपन करते हैं. सो वॉट इज सेइंग कि मेरे पास एक ग्रुप है, ठीक है, जो कि एक अबेलियन ग्रुप है. तो आई हैव अ ग्रुप विच इज एन अबेलियन ग्रुप जहां पे सेट है जी एंड एक ऑपरेशन है दैट इज नथिंग बट आई डोंट नो, इट कैन बी एनीथिंग, राइट? इट्स नॉट गिवन इन द क्वेश्चन. विच ऑफ द फॉलोइंग इज ट्रू फॉर द सेट, हमें ये पता लगाना है. अब सिंस आई हैव नॉट गिवन एनी ग्रुप और एनी एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर, आई हैव टू टेक वन एज एन एग्जाम्पल. So one of the standard example of abelian group is 1, 2, 3, 4. Like consider it from 0, it's your wish completely. Okay. And here we are multiplying multiplication modulo 5. So what this standard form says that any set of order 0 to p minus 1, where we are multiplying and then taking mod of a p, where p is nothing but a prime number, then such a format or such an algebraic structure will always be an abelian group. Okay? So, dekho, p is a prime number, p is a prime number. And my set contains p minus 1 tak ke element. So, this is a standard example of an abelian group. So, let's get started with this. So, pehle hume iska diagram banana padega. I mean, iska composition table banana hoga. To bana lete hain. पहले में होगा सिंस दिस इज अ मल्टीप्लीकेशन, क्या जीरो होना जरूरी नहीं है, लाइक जीरो हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है. फॉर इजी कैलकुलेशन आई एम नॉट टेकिंग जीरो. सो सिंस दिस इज अ मल्टीप्लीकेशन, माय आइडेंटिटी एलिमेंट इज गोइंग टू बी द वन. सो वन को पहले लिखेंगे, ठीक है, एक मिनट ये सब हटाते हैं, यहाँ पे ये करते हैं, ठीक है. मल्टीप्लीकेशन मॉड्यूलो 5 है. So, यहाँ पे 1 आएगा तो यहाँ पे भी 1 आएगा, बाकी तुम्हें जैसे लिखना है लिख लो, ऑर्डर डजंट मैटर, बट जैसे रो में लिखोगे वैसे ही कॉलम में लिखोगे. नाउ व्हाट यू हैव टू डू, फिल द कॉलम. सो दिस हैज टू बी 1 2 3 4 1 2 3 4, आगे भरो. 2 × 2 = 4, 4 मॉड्यूलो 5 विल बी अगेन 4, 2 × 3 = 6, 6 मॉड्यूलो 5 विल बी 1, 2 × 4 = 8, 8 मॉड्यूलो 5 विल बी 3, 3 × 2 = 6, 6 modulo 5 will be 1, 3 × 3 = 9, 9 modulo 5 will be 4, and 3 × 4 = 12, 12 modulo 5 will be 2, 4 × 2 = 8, 8 modulo 5 will be 3, 4 × 3 = 12, 12 modulo 5 will be 2,
4 4 is a 16, 16 modulo 5 will be 1. Modulus, give me back the remainder. I hope you know this thing. So I have completed the table. Now I have to judge whether this is an abelian group or not. Since I already told you that this is a standard example of an abelian group, it has to be, okay? So khair main isko verify karwa rahi hu. So see, ye hai mera diagonal. To diagonal ke along jo lower triangle hai और जो अपर ट्राइंगल है इट हैज टू बी अ मिरर इमेज ऑफ ईच अदर. सो 2 3 4 2 3 4 1 3 1 3 2 2. सो या दिस इज अ अबेलियन ग्रुप राइट. नाउ व्हाट इज गिवन इन द क्वेश्चन और व्हाट इज आस्क्ड इज कि एक एलिमेंट है जी, तो जब आप उसका इनवर्स निकालोगे तो क्या वो जी के बराबर है? तो ले लेते हैं काउंटर एग्जाम्पल. फॉर एग्जाम्पल मैंने एक एलिमेंट मान लिया 2, तो 2 का इनवर्स क्या हुआ? 2 का इनवर्स क्या हुआ? 3. सो 2 का इनवर्स है 3. सो 2 एंड 2 इनवर्स इज नथिंग बट 3. सो 2 इज नॉट इक्वल टू 3. सो ए ऑप्शन इज नॉट वैलिड. ए ऑप्शन इज रॉन्ग. नाउ लेट्स गो टू द बी ऑप्शन. व्हाट बी ऑप्शन सेज दैट देयर इज एन एलिमेंट जी एंड जब आप उसको जी इंटू जी करो. सी दिस जी स्क्वायर रिप्रेजेंट्स व्हाट? दैट वी आर डूइंग एन ऑपरेशन बिटवीन जी ट्वाइस, taking 2g at a time. ठीक है, this is what it represents. So एक element लिया मैंने, एक मिनट मुझे ये मिटाने दो. So to avoid the confusion, so मैंने एक element लिया 2 and मैंने 2 का operation लिया 2 के साथ. तो 2 का operation लिया 2 के साथ. So what answer I will get? 4. तो क्या 2 is equals to 4? No, obviously no. So B option भी मेरा हो गया गलत. ठीक है, so A is wrong, B is wrong. What about D? लेट्स सी द डी ऑप्शन. सो ये क्या बोल रहे हैं ना कि जो जी है, मतलब कि जो सेट होता है वो हमेशा एक फाइनाइट ऑर्डर का होता है. ये तो भाई बिल्कुल ही गलत है. क्यों? क्योंकि हमने सबसे पहले जो अबेलियन ग्रुप के एग्जाम्पल देखा, दीज आर द एग्जाम्पल्स ऑफ द इन्फाइनाइट ग्रुप. सिंस आई हैव अ इन्फाइनाइट नंबर इन अ सेट, द ऑर्डर इज नॉट डिफाइंड. सो द ऑर्डर इज इन्फाइनाइट. तो ये स्टेटमेंट तो बिल्कुल ही गलत है कि हर एक अबेलियन ग्रुप का जो सेट होता है दैट हैज अ फाइनाइट ऑर्डर. दिस इज रॉन्ग, कंप्लीटली रॉन्ग, राइट? सो ऑप्शन सी ही बचा अपना. ऑप्शन सी ही सही होगा. बट लेट्स सी द प्रूफ. आप वीडियो पॉज करके इसका सोल्यूशन देख लो. ये वही है जो मैंने आपको अभी समझाया है. वी विल डायरेक्टली कम टू द ऑप्शन नंबर सी. दिस अब देखो ये क्या बोल रहा है ना कि जी ऑफ एफ का होल स्क्वायर. सो दिस इज नॉट द कॉम्पोजिट फंक्शन, डोंट गेट कंफ्यूज. जी एंड एफ आर द टू एलिमेंट ऑफ अ सेट. ठीक है, जिसमें क्या कर रहे हैं ना, जी और एफ में ऑपरेशन ले रहे हैं एंड देन उसकी स्क्वायरिंग कर रहे हैं. ठीक है, दिस इज वॉट वी आर डूइंग. नाउ सिंस वी नो दैट अ अबेलियन ग्रुप इज कम्यूटेटिव, दैट मीन्स ए बी इज इक्वल्स टू बी ए, एंड असोसिएटिव, दैट मीन्स ए प्लस बी प्लस सी. तो वहां पहले ये सॉल्व करो या ए प्लस बी को सॉल्व करो, अपना आंसर सेम ही आने वाला है. तो बाय यूजिंग द कम्यूटेटिव एंड एसोसिएटिव प्रॉपर्टी वी हैव प्रूव्ड दिस प्रॉपर्टी टू बी करेक्ट. देयरफॉर आवर ऑप्शन सी इज द करेक्ट ऑप्शन. तो देखो इसको मैंने कर दिया एक्सपैंड. सिंस दिस इज अ एसोसिएटिव प्रॉपर्टी, मैं ब्रैकेट यहाँ पे भी तो लगा सकती हूँ पहले, तो मैंने यहाँ लगा लिया सी. तो मैंने किया बिकॉज दिस इज एन एसोसिएटिव इन नेचर. नाउ सिंस दिस इज कम्यूटेटिव, तो आप ए बी लिखो या बी ए लिखो, डजेंट मैटर. तो यहाँ पे एफ ओ जी था, मैंने जी ओ एफ लिख दिया, कोई फर्क नहीं पड़ा. सिंस दिस इज अ एसोसिएटिव वन, तो यहाँ ब्रैकेट लगाने की जगह मैंने यहाँ पे और यहाँ पे ब्रैकेट लगा लिया. सो वॉट इज इट? जी का स्क्वायर ऑफ एफ का स्क्वायर, एंड दिस इज वॉट वी हैव टू प्रूव. हैंड्स प्रूव्ड. ओके, so now I hope how to represent a group and an abelian group, how to judge through the composition table ki kaun sa abelian hai, kaun sa group hai, questions kaise karne hai samajh mein aaye honge. Now there are two questions which you have to do by yourself, though I will explain you in short, but do comment down below its answer or just comment yes or no if you understand how to do these try yourself question. So first question states that we have the four element, matrix 1, matrix 2, 3 and 4. Now आपको ये बताना है कि क्या ये एक abelian group है. So basically you have a set of four matrices, ठीक है, and the operation which is a multiplication operation. कुछ नहीं करना है, composition table बनाओ और judge करो कि upper triangle and lower triangle एक दूसरे के mirror image है या नहीं. अगर है तो abelian group है, वरना नहीं है. ठीक है,
नाउ द सेकेंड क्वेश्चन इज कि प्रूफ करो कि ये जो सेट है दिस इज अ फाइनाइट अबेलियन ग्रुप ऑफ ऑर्डर 5. खैर ये तो सच्ची है क्योंकि ऑर्डर ऑफ एन अबेलियन ग्रुप इज नथिंग बट द कार्डिनैलिटी ऑफ अ सेट और द नंबर ऑफ एलिमेंट इन अ सेट. सो इन दिस सेट वी हैव 5 एलिमेंट, सो द ऑर्डर ऑफ अ ग्रुप इज 5 अंडर एडिशन मॉड्यूल ऑफ 5 एज द कॉम्पोजिशन. तो जैसे हमने पहला वाला क्वेश्चन किया जो मैंने आपको एक स्टैंडर्ड एग्जाम्पल दिया था, तो वह मल्टीप्लीकेशन मॉड्यूलो 5 था, यहाँ पे एडिशन मॉड्यूलो 5 है. सो दैट्स द ओनली डिफरेंस. सो जस्ट मेक द कॉम्पोजिशन टेबल, चेक वेदर द अपर ट्राइंगल इज इक्वल्स टू द मिरर इमेज ऑफ अ लोअर ट्राइंगल एंड या यू आर डन विद दिस क्वेश्चन ऑल्सो. नाउ द लास्ट टॉपिक ऑफ दिस लेक्चर इज द साइक्लिक ग्रुप, मतलब कि ऐसा एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर जो कि ग्रुप तो है, मतलब कि वो क्लोजर, आइडेंटिटी, इनवर्स एंड एसोसिएटिव इन चारों प्रॉपर्टी को फॉलो करने वाला है, बट बिसाइड्स बीइंग अ ग्रुप इट इज साइक्लिक इन नेचर. सिंस ये एक अलग से वर्ड जुड़ा है तो मैं ये बोल सकती हूँ कि एक अलग से एडिशनल प्रॉपर्टी आएगी और दैट एडिशनल प्रॉपर्टी इज नथिंग बट अ जनरेटर. सो द अबेलियन ग्रुप विच हैज द जनरेटर इज नोन एज द साइक्लिक ग्रुप. दैट्स ऑल, दैट्स ऑल. Okay, so every cyclic group is an abelian group, but every abelian group need not to be cyclic in nature. Now, what do we mean by the generator? So, generator, hum us element ko bolenge. Generator, hum us element ko bolenge ki jinki power se, any power, like you can take any power, jinki power se mujhe alag alag element milenge. Like for example, G3 is 2. G0 is 0, G1 is 1, G2 is 3. तो बेसिकली एक ऐसा एलिमेंट जिसकी पावर से मुझे अलग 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 एलिमेंट मिलेंगे और वो जो अलग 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 एलिमेंट है दे आर नथिंग बट फॉर्मिंग द कंप्लीट सेट अगेन. सो बेसिकली जनरेटर इज अ एलिमेंट जिसकी पावर से आई कैन गेट ईच एंड एवरी एलिमेंट इन अ ग्रुप एंड दैट पर्टिकुलर एलिमेंट इज नोन एज द जनरेटर. आई नो थ्रू द definition you won't get a clear idea, so I have an example for you. So let's see that. So I have an algebraic structure of this format which I already know is an abelian group. Since this is an abelian group, I can check whether there's a cyclic or nature. So the first thing which you have to check before checking whether there's a cyclic or not is kya ye abelian group hai. Since this is an abelian group, we can check for the generator. अगर generator है तो फिर हम बोल सकते हैं कि that abelian group is nothing but a cyclic group. ठीक है, अब इस केस में मैं आपको ऑलरेडी बता रही हूँ कि generator जो है अपना 1 है. ठीक है, तो 1 की पावर 0 करो, मतलब 1 को 0 बार लिखो. So that is 0, this will give me 0. 1 raised to the power 1, तो 1 को 1 ही बार लिखना है. So that will give me 1. 1 raised to the power 2, तो 1 को दो बार लिखना है. दो बार लिखना है तो बीच में ऑपरेशन से कनेक्ट होंगे. अपना ऑपरेशन क्या है? एडिशन है. सो 1 प्लस 1 इज नथिंग बट 2. सिमिलरली 1 क्यूब, दैट इज 1 को तीन बार लिखना है. किससे किससे कनेक्ट होंगे? ऑपरेशन से कनेक्ट होंगे. आंसर क्या आया? 3. सिमिलरली जब आप लोग दूसरा चेक करोगे, दैट मीन्स नाउ यू विल नोटिस दैट जस्ट बिकॉज अ एलिमेंट 1 इज देयर and whenever I'm doing the powers of the 1, I'm getting more and more numbers, which are all the whole numbers. So from 1, 0 to infinity, I will get 0 to infinity easily. Now, another very important note which you should understand is, if 1 is a generator, na, agar 1 ek generator hai, then uska inverse bhi ek generator hoga. Aur 1 ka inverse kaise nikalu? 1 operation b. That B has to be my inverse will give me the identity element, and in case of addition, identity element is 0. So B is nothing but the minus of 1. So if 1 is a generator, its inverse, इस केस में जो कि माइनस वन है, will also be a generator. तो जब आप माइनस वन की पावर्स करोगे तो यू विल गेट कि भाई मेरे पास माइनस इंफिनिटी से जीरो सब कुछ आ रहा है. तो आप देख लो, आपने पूरा का पूरा z ही कवर कर दिया. सो जनरेटर इज नथिंग बट अ एलिमेंट जिसकी पावर करने से आपको हर एक एलिमेंट मिल जाए उस सेट का, दैट इज नोन एज द जनरेटर.
देखो, ये वही स्टेटमेंट लिखा हुआ है जो मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया कि अगर जी जनरेटर है तो उसका इनवर्स भी जनरेटर ही होगा। अब ये एक एग्जांपल है दैट जेड एन एडिशन मॉड्यूलो एन। तो इसका ये एग्जांपल है कि मेरे पास जेड फोर है। जेड फोर है मतलब कि मेरे पास कितने एलिमेंट है। दिस इज अ सेट ऑफ अ रेसिड्यू। इफ यू डोंट नो व्हाट इज द सेट ऑफ रेसिड्यू, आई विल रिकमेंड कि आप पहला चैप्टर पढ़ो, दैट इज द इंटीजर अरिथमेटिक। ओके, एंड उसके लेक्चर्स ऑलरेडी अवेलेबल है। तो जेड फोर विल हैव 0 to n-1 क्वांटिटीज, सो एंटिटीज आई मीन, सो इट विल बी 0, 1, 2, 3। ओके, नाउ आई हैव टू डू एडिशन एंड देन द मॉड्यूलो 4। तो देखो, 1 into 1, 1 + 1 will be 2, 2 modulo 4 will be 2। सो दिस इज हाउ यू हैव टू कंप्लीट दिस कॉम्पोजिशन टेबल एंड वी विल गेट दैट E can never be a generator. That means this is also a note कि आप कोई सा भी identity element हो उसे तो check ही मत करो generator के लिए। Why? Because it cannot be, it can't be ever. क्योंकि देखो, आप 0 + 0 modulo 4 करो, answer क्या आया? 0. What you get? 0. Again 0 you got. Then वापस इसका आप operation ले लो 0 के साथ। तो मतलब आप इसी में घूमे जा रहे हो, घूमे जा रहे हो, घूमे जा रहे हो। So you will always get, you do any power of v, you will always get an identity element as a return. So वो तो कभी generator हो ही नहीं सकता, right? So our identity element can never be a generator. This is the second note which we learned. Our first note was कि अगर g generator है तो उसका inverse भी generator ही होगा. Okay. तो ये जो अपन ने ऊपर एग्जाम्पल किया उसमें देखो, अब अपन क्या कर रहे हैं ना, इस एग्जाम्पल में ये जज कर रहे हैं कि क्या जनरेटर है। तो 0, 1, 2, 3 हमें तीनों के तीनों जज करने कि कौन सा जनरेटर है, जिसमें से 0 तो हो ही नहीं सकता। क्यों? क्योंकि दिस इज एन आइडेंटिटी एलिमेंट। सिंस दिस इज एन आइडेंटिटी एलिमेंट, दिस कैन नॉट बी अ जनरेटर। नाउ लेट्स चेक फॉर दी वन। तो आप वन के लिए चेक करोगे तो आप वन की सारी पावर्स लोगे। व्हाट यू विल गेट? 0, 1, 2, 3 एंड देन अगेन द रिपीटेशन। वंस यू गेट द रिपीटेशन यू स्टॉप देयर। साइक्लिक है ना, तो साइकिल तो चलानी जरूरी है, तो आगे चेक करने की जरूरत नहीं है, आपको वापस से सेम ही आंसर मिलेंगे। बट यू विल गेट ऑल द एंट्रीज विच वी हैड फॉर अ सेट। सो वन इज अ जनरेटर। तो क्योंकि वन जनरेटर है, वन का इनवर्स भी जनरेटर होगा। अब वन का इनवर्स भी जनरेटर होगा। सो बेसिकली इन दिस एग्जाम्पल 1 and 3 आर द जनरेटर्स। ओके, so this is the complete solution C. 2 is not a generator. Why? We cannot get 1 and 3 as a entries through the powers of 2. Though 3 is a generator, see we got all the values right of a set. Now the properties of cyclic group is ki every cyclic group is an abelian but not the vice versa. We have already talked about this. अगर जी जनरेटर है तो उसका इनवर्स भी जनरेटर होगा, और आइडेंटिटी एलिमेंट कभी भी जनरेटर नहीं हो सकती। चेक कैसे करें कि कौन सा एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर साइक्लिक है? पहले चेक करो कि अबेलियन है या नहीं है। नहीं है तो वो साइक्लिक हो ही नहीं सकता, और अगर अबेलियन है तो चेक करो जनरेटर है कि नहीं है। अगर जनरेटर है तो वो साइक्लिक है, वरना नहीं है। सिंपल सिंपल, ये बात हम ऑलरेडी कर चुके हैं। सो या, सो दैट्स ऑल फॉर टुडे। So if this video has helped you, then please like it, subscribe most importantly, and share with your friends. Thank you so much for watching and have an amazing day ahead.